नमस्कार साथियों। आज बारिश का असली एम्बेसडर मिल गया। ना रेनकोट, ना छाता, ना कोई टेंशन। जनाब तो पानी में ऐसे जमे हैं मानो किसी 5 स्टार रेस्टोरेंट के स्विमिंग पूल का आनंद ले रहे हों। चेहरे का सुकून देखिए, लगता है कह रहे हो तुम लोग भीगने से डरते हो, मैं तो मौसम जी रहा हूँ। मौसम सच में ज़िंदगी का मज़ा मौसम बदलने में नहीं, मौसम के साथ बदल जाने में है।